आप देख रहे हैं स्प्लेंडर BS6, जो कि क्लच उसको फिटिंग करते हैं तो गड़गड़ाहट की आवाज आती है। गड़गड़ाहट की आवाज क्यों आती है आपको हम बताने वाले हैं। क्योंकि देखिए प्राइमर पिनियन जो है कि हमारे मैकेनिक भाई जो है कि नहीं चेंज करते और इंजन को पूरा फिट कर देते हैं। और फिट करने के बाद क्या होता है कि इंजन तो सही प्रॉपर तरीके से चलेगा, लेकिन हमारा साउंड जो है, साउंड में गड़गड़ाहट की आवाज रहती है। तो गड़गड़ाहट की आवाज ना रहे तो इसके लिए जो है कि हमको देखिए, हाँ देखिए प्राइमर पिनियन जो है कि इसको चेंज कर देना चाहिए। मैं आपको नया वाला दिखा रहे हैं। देखिए पहला तो आप देख लीजिए कि इसका प्राइस जो है कि 290 रुपए है। ठीक है, तो इसको हम डाल देंगे तो हमारा साउंड एकदम नई गाड़ी की तरह निकलेगा, आवाज कुछ भी करेगा नहीं। देखिए ये मेरा नया वाला है, मैं इसको फिट करने जा रहा हूं। देखिए क्लच को फिट करते समय जो है कि ऑयल पंप जाली को जरूर से इसको सबसे, ताकि जो है ऑयल पंप मेरा प्रॉपर तरीके से काम करे। हाँ देखिए ये वाइसर लगाने के बाद, कट वाइसर लगाने के बाद इसको कटोरी वाला लॉक हम लगा देते हैं, ताकि मेरा वाइसर लॉक हो गया। हाँ देखिए क्लच प्लेट डालते समय हमको इसलिए थोड़ा